हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कशन करेंगे सोल्डरिंग और ब्रेजिंग में डिफरेंस क्या होता है। जैसे कि हमारे एग्जाम में पूछ लिया जाता है सोल्डरिंग और ब्रेजिंग में राइट डाउन द डिफरेंस बिटवीन सोल्डरिंग एंड ब्रेजिंग। देखो, सोल्डरिंग क्या होता है कि इसमें मेल्टिंग पॉइंट टेम्परेचर ऑफ फिलर मटेरियल इज लेस देन 450 डिग्री और 450 डिग्री सेल्सियस। मीन्स जो सोल्डरिंग मटेरियल में हम फिलर मटेरियल यूज करते हैं वो क्या होता है, उसका टेम्परेचर क्या होता है 450 डिग्री सेल्सियस से कम होता है। जबकि वही ब्रेजिंग में मेल्टिंग पॉइंट टेम्परेचर ऑफ फिलर मटेरियल इज एबव देन 450 डिग्रीज। मीन्स ब्रेजिंग में जो होता है हमारा 400 डिग्री 450 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा होता है, सोल्डरिंग में 450 डिग्री से कम होता है। जैसा कि हम जानते हैं कि सोल्डरिंग और ब्रेजिंग में हमारा वर्क पीस जो है मेल्ट नहीं होता है, वो क्या होता है हमेशा सॉलिड फॉर्म में होता है। और जो उनके बीच में गैप होता है वो फिल होता है फिलर मटेरियल के थ्रू, और वही फिलर मटेरियल क्या बनाता है इनके बीच में सॉलिडिफिकेशन होने के बाद क्या बॉन्ड बना लेता है। तो वही मटेरियल फिलर मटेरियल उसका टेम्परेचर अगर 450 डिग्री सेल्सियस से कम है तो सोल्डरिंग में यूज होता है, अगर 450 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा है तो ब्रेजिंग में होता है। अब फिलर मटेरियल कौन सा होता है, ऐसे लेड और टिन फिलर मटेरियल होता है सोल्डरिंग में। वही ब्रेजिंग में कॉपर टिन, कॉपर एल्यूमिनियम या कॉपर सिल्वर इसका यूज करते हैं फिलर मटेरियल के रूप में, और इस फिलर मटेरियल को कहते हैं सोल्डर, जो कि हमारा सोल्डरिंग में यूज होता है। अब फिलर मटेरियल कॉल्ड है स्पेल्टर, जो फिलर मटेरियल हमारा ब्रेजिंग में यूज होता है उसे क्या कहते हैं स्पेल्टर। फ्लक्स जो यूज होता है HCl होता है एंड ZnCl2 होता है, जिंक क्लोराइड या हाइड्रोक्लोराइड HClR एंड ZnCl होता है, ये सोल्डरिंग में होता है। अब ब्रेजिंग में फ्लक्स कौन सा यूज होता है, बोरेक्स एंड बोरिक एसिड। इनका जो होता है 75% to 25% का रेशियो होता है। इसमें स्ट्रेंथ हमें कम मिलती है, सोल्डरिंग में हमें स्ट्रेंथ कम मिलती है कंपेयर टू ब्रेजिंग। ब्रेजिंग में स्ट्रेंथ हमें क्या मिलती है, ज़्यादा मिलती है कंपेयर टू सोल्डरिंग। बट जो ब्रेजिंग का स्ट्रेंथ होता है ये वेल्डिंग से भी कम होता है। तो मीन्स सबसे ज़्यादा स्ट्रेंथ किसकी होती है, वेल्डिंग की होती है, जो हमारी नॉर्मल वेल्डिंग होती हैं, फिर ब्रेजिंग की होती है, फिर क्या होता है सोल्डर का होता है। और जो सोल्डरिंग है वो कहाँ पे यूज होती है, मेनली यूज्ड इन इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री, जॉइनिंग ऑफ वायर, रजिस्टर, कैपेसिटर, PCB सर्किट इसी एक्स्ट्रा। देखो जो सोल्डरिंग है आपने देखा होगा ना, जैसे जो वर्कशॉप वगैरह होती हैं गाँव में, इलेक्ट्रॉनिक शॉप जो होती हैं, वहाँ पे हम सर्किट को जोड़ने के लिए, रजिस्टर वायर को जोड़ने के लिए, कैपेसिटर को जोड़ने के लिए जो वेल्डिंग प्रोसेस का यूज करते हैं दैट इज सोल्डरिंग। वहाँ पे हम क्या करते हैं, सोल्डरिंग का यूज करते हैं। बट ब्रेजिंग क्या है, ब्रेजिंग यूज्ड इन मेनली पाइप फिटिंग, लाइट वेट कंपोनेंट एंड ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री। ब्रेजिंग का यूज हम वहाँ पे करते हैं जैसे हमें पाइप को वेल्ड करना है, पाइप को फिटिंग करना है, जैसे गैस सप्लाई वगैरह है, इन पाइप को फिटिंग करने के लिए हम ब्रेजिंग का यूज करते हैं। या कोई लाइट वेट कंपोनेंट है उनको वेल्ड करने के लिए, जैसे फ्रेम वगैरह हो गए, इनको वेल्ड करने के लिए हम ब्रेजिंग का यूज करते हैं। ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में भी हम ब्रेजिंग का यूज करते हैं। सोल्डरिंग में क्या होता है, बेस मेटल डज नॉट रिक्वायर्स प्री हीटिंग। सोल्डरिंग में हमें बेस मेटल को प्री हीट करने की कोई नीड नहीं होती है, बट इन ब्रेजिंग बेस मेटल रिक्वायर्स प्री हीटिंग। ब्रेजिंग में क्या है कि हमें बेस मेटल को क्या होता है प्री हीट कर देते हैं। प्री हीट देने से क्या होता है कि वर्क पीस में हमारा HZ की टेंडेंसी कम हो जाती है, रेजिडुअल स्ट्रेस कम हो जाता है, जिसकी वजह से डिस्टॉर्शन टेंडेंसी कम हो जाती है। और जो हमारा फिलर मटेरियल फिल होता है वो किसके वजह होता है, कैपिलरी एक्शन। देखो जो सोल्डरिंग में है, सोल्डरिंग में हमारा जो फिलर मटेरियल फिल होता है वो कैपिलरी एक्शन के थ्रू फिल होता है। ब्रेजिंग में भी कैपिलरी एक्शन के थ्रू फिल होता है। कैपिलरी एक्शन क्या होता है कि जैसे राइज और फॉल ऑफ लिक्विड इन अ वेरी नैरो स्पेस। जैसे क्या है कि ये हमारे क्या थे, वर्क पीस थे, ये क्या होता है सॉलिड फॉर्म में होते हैं, ये मेल्ट नहीं होते हैं। तो जो यहाँ पे हम फिलर मटेरियल मेल्ट कर रहे हैं वो कैपिलरी फॉर्म में फिल होता है, और फिल होने के बाद सॉलिडिफाई होता है, सॉलिडिफाई होने के बाद हमारा क्या होता है वेल्डिंग परफॉर्म होता है। ऐसे ही इसमें भी होता है।
आई होप आपको समझ में आया होगा सोल्डरिंग और ब्रेजिंग में डिफरेंस। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।